अरे आज तो एक भी मछली नहीं पकड़ पाया। लगता है आज तो मुझे भूखा ही सोना पड़ेगा। अरे दोबारा फेंक के देखता हूँ, दोबारा मछली आ जाए। अरे तरबूज, तरबूज। वो मैं अभी जाता हूँ, तरबूज को खाने जाता हूँ। इसको रख देता हूँ और इसको लेके भाग जाता हूँ। चलो चलो चलो। अरे मेरा तरबूज कौन खा गया? अरे मेरा तरबूज कौन खा गया? चलो इसको फेंक देता हूँ। अरे फिसल गया फिसल गया फिसल गया। चलो घर पे अब मछली नहीं आ रही है। चलो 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 अब घर पे जाने जाता हूँ। अरे मछली आ गई। अरे चलो आज तो खाना खाएंगे जीत के। चलो भागो।